And one more crockery set. Congratulations, Mr. and Mrs. Sharma. नहीं Crockery, lifafa, bouquet. Repeat the story of wedding gifts. अरे वो आदि का गिफ्ट चेक करना जरा, उसने पक्का लिफाफा ही दिया होगा. आई नो दैट गाय टू वेल. Nope. शादी के बाद तू कितना मैच्योर हो गया रे आदि. मैं तो तुझे कितना लेजी समझा था, लेकिन तू तो देव मानुस निकला रे. वर्क मिक्सर ग्राइंडर, व्हाट अ थॉटफुल गिफ्ट यार, है ना. Finally, someone gave something useful as a wedding gift. देखा मेरे दोस्त कितना औसम है, और तेरे दोस्त वही घिसे पिटे क्रॉकरीज लिफाफे. छी. Hmm? I was joking, yeah. Come, let's inaugurate this. Come.